Morning, everybody. Yeah, on the line. So this is a book written by Ray Dalio. I'm about to present it. Let me get on directly to the introduction. First of all, I'll have some disclaimers. Because it is a book review, most of the content is a copyright content. So it is important, this review is intended only for AIF members. The review is meant only for educational purposes and comes under fair use policy. Most of the material in this review has been taken from the book, so all the credit goes to the author. The review is intended to encourage and enlighten the audience about the contents of the book and not to violate IPR. Thus, it should be governed under fair use policy and fair comment. Iske alawa, ye sabse important disclaimer hai, the review can only give you an idea of the contents of the book. To learn and have a better understanding, you are advised to get your own copy and read it. So, who Ray Dalio really is? Ray Dalio is one of the greatest investors and entrepreneurs of our time. He started Bridgewater's Associates in 1975 in his two-bedroom apartment. So it was a very modest startup, so to say. And today, Bridgewater manages an asset under management of $160 billion. That is 16,000 crore dollars. That is the AUM that Bridgewater Associates manages. Bridgewater is the largest hedge fund in the world and fifth most important company in the United States. Ray Dalio happens to appear on the Forbes 100 list of wealthiest people and Times 100 list of most important people. This is a brief introduction. For a detailed intro about Ray, you can refer the book. Now, he belonged to a very middle class family, a modest family, and he was a very average student. He was not good at studies, but Ray was always interested in making money. So he started at the age of 7 or 8 when he used to distribute papers, newspapers, or your garden. He used to grass the gardens of other people, or he will manage shelves in the local stores. At around the age of 12 years, he used to caddy in the local golf links. He was a caddy. And while he was caddying in the golf links, he used to hear people talking about stock markets every day, which attracted him towards the stock market. So whatever he used to earn from caddying, he would invest it into the stock markets. So at that time, a 12-year-old child, he used to think jo sabse sasta hai, wo sabse better hai, kyunki zyada khareed sakta hu. So what he did is he invested all that he earned from caddying into Northeast Airlines, which was the only stock at that time which was trading the cheapest in the stock exchange. And luckily, the stock tripled and he tripled his investment. So he used to think at that time that the best idea for investing is to buy a cheap stock and let it run, which later on he realized that is not how market works. He then moved on to systematic investment planning and all those, SIP and everything. And later on, a lot of other strategies that he used which we'll look at in a later part. So after losing $100,000 when he sat down and he analyzed his mistake, he realized that the worst mistake that he made was to buy a stock which was falling down. In 1971, when the US President, the then US President, President Nixon, he announced that the US dollar will no more be linked to gold. It will not be convertible into gold. Ray Dalio, he expected that the dollar will fall. But to his surprise, the very next day, dollar rose up 4% in a single day. That particular trade made him lose $5 million out of his portfolio. But then he analyzed his mistake and he learned that there are events that might not have happened in your lifetime, but they have happened in some other lifetimes or in some other markets. So when we trade into markets, it is important that we study all the markets for all the times. So jaise BSE में या NSE में कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपने शायद अपने ट्रेडिंग लाइफ टाइम में पिछले 7-8-10 सालों में नहीं देखी होंगी. But what he means to say is this is also one of the most important tenets of the Dow theory, that history repeats itself. So markets में कभी कुछ नया होता नहीं है, जो अभी हुआ है वो पहले कभी ना कभी हुआ है. So if you study all the markets for all the times, you might probably get a understanding of how they might react. Now, this is important. In 1979 to 1983, it was one of the worst periods that Ray experienced. Before this period, he was already an established name into the markets, but he lost a huge money in 1983-84.
they had a series of losses, and he realized that the most important thing was not knowing the future, but knowing how to react appropriately to the information available at each point of time. ये जो चीज है ये कहीं ना कहीं आप देखिए हमारे फोरम में कई बार डिस्कस हुई है. राजू सर भी कई बार बोलते हैं कि आई नो दैट आई डोंट नो एनीथिंग, राइट? तो क्या होता है कि वी आर एट मोस्ट ऑफ द टाइम्स वी आर ब्लाइंडेड बाय आवर ओन परसेप्शंस. ये अगर हमको लग रहा है कि मार्केट तेज है एंड मार्केट गिरे भी जा रहा है, या फिर अभी जैसा भी हो रहा है मार्केट बढ़ रहा है, निफ्टी इज गोइंग अप एंड यू नो मोस्ट ऑफ अस आर नॉट एबल टू डाइजेस्ट, लाइक आई एम नॉट एबल टू डाइजेस्ट बट व्हाई इट इज गोइंग अप. तो क्या है कि आपको बार बार हर बार जब आपको लगेगा कि यार यहाँ से सेलिंग आ सकती है, यू आर ऑलवेज टेकिंग शॉर्ट बट नॉट बाइंग निफ्टी एंड राइडिंग द अप ट्रेंड. तो प्रोबेबली इट इज टाइम यू हैव टू हैव अ सिस्टम वेयर इन इट गिव्स यू अ ब्रेक एंड गिव यू अ टाइम टू थिंक अबाउट वेदर यू आर रॉन्ग और नॉट, राइट? सो यू मस्ट लर्न हाउ टू रिएक्ट टू अ सिचुएशन रादर देन बिलीविंग दैट यू नो समथिंग. Now what Ray did is, this is one of the most important things. The entire book runs through this. This is the only idea that is discussed in the entire book. What he does is that whenever he used to take a position, he used to write down the reasons of taking that position. You know, ki maine ye position kyun li hai. And when he used to close that trade, he will again write down the reason of closing that trade, and then he will reflect upon the reasons of taking that position. तो क्या होता है जब अलग अलग बार उन्होंने कोई भी पोजीशन लेते टाइम लिखा उसका रीजन कि आपने जो भी आपके रीजन होंगे, आपके आप गैंग थ्योरी यूज करते हो या आपने कोई मूविंग एवरेज के क्रॉसओवर देखे, आपने आरएसआई देखा है, जो भी आपने जिस रीजन से आपने वो पोजीशन ली है या फिर आपने कोई फंडामेंटल रीजन देखे हैं, तो वो रीजन जब आप नोट करते हो हर बार, जो ट्रेडिंग जर्नल की बात एच के सर ने कही है फर्स्ट कॉन्फ्रेंस में कही है, उसके बाद कई बार मेरे ख्याल में हम लोगों की शायद ही में थर्ड कॉन्फ्रेंस थी उसमें भी वो चीज डिस्कस हुई थी एंड इट हैज बीन डिस्कस अगेन एंड अगेन. तो ये जर्नल व्हेन यू राइट डाउन दोस प्रिंसिपल्स ऑफ टेकिंग अ ट्रेड एंड यू राइट डाउन द प्रिंसिपल्स ऑफ एग्जिटिंग फ्रॉम दैट ट्रेड, देन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम साल दो साल तीन साल में आपके पास एक जर्नल क्रिएट हो जाता है वेयर इन यू हैव अ जर्नल ऑफ रीजंस या प्रिंसिपल्स फॉर टेकिंग अ ट्रेड विच रिफ्लेक्ट किन प्रिंसिपल्स पे आपने जब ट्रेड लिया था वो सक्सेसफुल था और कौन से वाले फेलियर थे. नाउ एनालाइजिंग दीज प्रिंसिपल्स यू कैन कार्व आउट those hard bound principles which help you to take successful trades over and over again and again. उन्होंने ये भी बोला है कि he used to start on with his intuition. जैसे कई हम लोग भी कई बार यही करते हैं, देखिए जैसे ट्रिपल ए ट्रेड की बात हुई है, कई बार जो चीफ ने बोला है कि ट्रिपल ए ट्रेड होना चाहिए, तो आपने देखा होगा ऐसा जरूरी नहीं है कि आपके जितने इंडिकेटर थे सारे एक ही मतलब सारे डायरेक्शन में पॉइंट कर रहे हो तभी आपने ट्रेड लिया. A lot of time it happens कि आप अपने अगर आप चार इंडिकेटर्स यूज करते हो तो आप उसमें से आपने दो या तीन पे ट्रेड ले लिया, राइट? सो ही सेड दैट ही यूज्ड टू स्टार्ट ऑन विद एन इंट्यूशन कि एक आध दो किसी इंडिकेटर से आ गया तो ट्रेड ले लिया विद अ स्मॉल पोजीशन, बट यू राइट इट डाउन, एक वो लॉजिकली उसको राइट डाउन करेंगे कि किस प्रिंसिपल पे उन्होंने ट्रेड लिया. एंड कैप्चरिंग अ मैप हाउ वुड यू रिएक्ट इन अ पर्टिकुलर सिचुएशन, देन यू वुड कोड इनटू अ सिस्टम, फिर इसको ये एक सिस्टम में कोड करेंगे, ही ट्राई टू कोड इट इनटू अ सिस्टम एंड रन अ टेस्ट ऑन इट, एक हिस्टोरिकल डेटा पे उसको रन करके देखेंगे, और अगर वो हिस्टोरिकल डेटा पे सक्सेसफुल सिस्टम है तो वो उसको यूज करेंगे, अगर वो सक्सेसफुल नहीं है तो वो उसमें कुछ करेक्शन करने की कोशिश करेंगे. और दिस इज वन ऑफ द सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग विच इज डिस्कस इन द बुक. ये पूरी बुक जो है ये प्रिंसिपल्स को लिखने पे और उनको कोड करके और कंप्यूटराइज डिसीजन मेकिंग पे फोकस करती है. द एंटायर बुक इज नथिंग but focusing on writing down various principles, whether they are trading principles, working principles or life principles. और ये coding और इसके ऊपर हम लोगों ने बहुत focus किया है हमारी अलग अलग conferences में, मतलब डॉक्टर साहब ने coding के लिए काफ़ी focus किया है, सानिध्य भाई ने इसके ऊपर sessions लिए हैं, हमारे पास coding के अलग से एक conference हुई है पूरी. तो this is something which we have discussed, but it is something which one of the most successful persons in our field also suggests. तो ये मैं बताया कि जैसे इट इज हाईली फोकस्ड ऑन राइटिंग द प्रिंसिपल्स एंड कोडिंग देम. नाउ द सिस्टम दैट रे डैलियो यूज्ड वाज अ टेक्नोफंडा अप्रोच. ही यूज्ड टू सिलेक्ट स्टॉक्स विद फंडामेंटल एनालिसिस. ही हैड वेरियस टूल्स बाय व्हिच ही वुड एनालाइज अ स्टॉक इन फंडामेंटली एंड देन शॉर्टलिस्ट इट एंड देन ही अप्लाई अ टेक्निकल रिसर्च ऑन दोज स्टॉक्स एंड व्हेन बोथ द अप्रोचेस गेव हिम अ डायरेक्शन गेव हिम अ सिग्नल that would be a strong signal where he will trade.
1983 crisis of Ray Dalio, which he had, it is one of the most important turning points in his career. Ray Dalio went broke. He went broke in 1983. He misjudged the economic crisis of Mexico at that time. Mexico in 1983 had a default in repayment of its loan, and Ray was extremely confident that the markets world over, including the US markets, will go down. And he was so confident that he had two different approaches for the market. One was that the market should fall down immediately. Another was that he said that if the government eases money into the market may respond for some time, and then eventually it will come down. So he was damn sure that the markets will come down. And he made positions accordingly. Now this hypothesis led him to make repeated positions in the market, anticipating that the market will go down without correcting himself. The Fed, the government at that time responded by making money available in the market, like easing out the markets. And after a certain time, the markets responded to the government's action. And the United States, it had an 18-year-long bull run, or in a non-inflationary way, that the inflation was also under control. And that was one of the best phases of the US market. And Ray had the worst blows and losses of his career at that time. So much so that he went broke. The company went down from 40 employees to just one employee, that was Ray Dalio. He had to sell his apartment, his two-bedroom apartment, and he had to borrow $4,000 for his living expenses from his dad. And then he again started analyzing what went wrong. Because he must have done something badly wrong to come down to this after being successful enough. That reminded him of the losses that he made in 1971. Of misjudging when the US delinked its dollar from gold. It reminded him to study history and how difficult timing the market was. So what is important here is to understand that, what he has tried to tell him in this entire book is, whenever you have losses, it is probably one of your mistakes. So it is important to learn from your mistakes and reflect upon them. Now, what he learned from his 1983 crisis, he proposed a radical open-minded approach. By open-minded approach, he means radical truth plus radical transparency. Radical truth is allowing people to speak the truth in front of you, allowing people to say what they really mean for you. And radical transparency is the decision-making process should be such that everybody knows that in a particular situation, what kind of decision will be taken. तो जो ये प्रिंसिपल्स लिखने की बात करते हैं जब आपके पास रिटन प्रिंसिपल्स होंगे तो अपने आप ट्रांसपेरेंसी होगी एवरीबॉडी विल नो ये तो लिखा हुआ है आपको मालूम है कि अगर ऐसी सिचुएशन आएगी तो आप इस तरीके से रिएक्ट करेंगे दैट इज व्हाट ही सजेस्टेड टू सीक आउट द स्मार्टेस्ट पीपल हु विल डिसएग्री विद यू टू नो व्हेन नॉट टू हैव एन ओपिनियन इट इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट टू नो व्हेन नॉट टू हैव एन ओपिनियन समटाइम्स जैसे आपको पता होता है मुझे पता है कि जिन लोगों से मैं सजेशन लेता हूँ सम ऑफ देम विल ऑलवेज हैव अ कॉन्ट्रेरी ओपिनियन तो जब मुझे अगर मार्केट्स में अपनी पोजिशन बनानी है प्रोबेबली आई विल नॉट सीक ओपिनियन फ्रॉम देम You should know when not to seek an opinion. He always suggested and stressed on developing, testing, and systemizing timeless universal principles and balancing the risk in ways which keeps the upside while reducing the downside. So, इसको तो मैं बहुत सिंपल में समझा सकता हूँ ये जैसे टीम ने बोला it is small is beautiful. कि आप अपनी जो रिस्क है डाउनसाइड की आपकी लिमिटेड रहे और अपसाइड आप ओपन रखो दैट इज वॉट ही लर्न फ्रॉम हिज क्राइसिस some very important things that he has discussed in his book is, this is Bunker Hunt. He was world's richest man at that time in 1980s. And he made a huge money in trading crudes. And in 1983, he traded silver. Bunker made positions in silver when silver was trading below $1. Some 80 cents, 90 cents per silver trade. When traded, he started making his positions. All the way up to $50. Matlab, $8 se start karke, $50 tak wo silver kharidte hi gaye. Ray Dalio made his positions at $1.3. $1.3 पे Ray ने अपनी positions बनाई थी silver में और $10 पे इन्होंने exit कर लिया था. And he used to see silver going up to $50. $10 पे जब वो बाहर हो गए तो silver $50 तक गई और वो देखते रहे और उनको लगता था कि Bunker is so smart and I made a fool out of myself. I exited a trade which was a win-win all the way. And this is something that has happened in our lifetimes also. 2011 में silver 30,000 पे trade करती थी आप सबको मालूम होगा और November 2010 में 30,000 का ब्रेकआउट आया और शायद अप्रैल में 72,000 तक चली गई थी एंड व्हाट हैपेंड इन 2011 इज एक्जेक्टली व्हाट हैपेंड इन 1980
तो जो आपको जो अभी मैंने बोला था कि आप अलग अलग मार्केट्स को अलग अलग टाइम पे स्टडी करें, अब देखिए मई 1 मई 2011 को सिल्वर का रोल ओवर हुआ था और रोल ओवर के बाद एक हफ्ते में सिल्वर 72,000 से 50,000 आ गई थी. एंड दैट इज वॉट हैपेंड इन 1980. बंकर हंट ही मेड हिज पोजीशन अप टिल $50 बट ही डिड नॉट हैड अ प्रॉपर एग्जिट स्ट्रेटजी एंड द वर्ल्ड्स रिचेस्ट मैन ही वेंट ब्रोक इन टू दिस ट्रेड. ही वेंट बैंकरप्ट इन द सिल्वर ट्रेड क्योंकि $50 के सिल्वर, क्योंकि वो पूरे ऊपर तक भी एवरेज करते गए थे, उनके पास ऊपर का भी माल काफी पड़ा हुआ और उनके पास एग्जिट करने की स्ट्रेटजी नहीं थी. दो हफ्ते में सिल्वर केम फ्रॉम $50 टू बिलो $10 एंड बंकर हंट वेंट ब्रोक. So what is important to understand is it doesn't matter how much amount of what amount of money you have invested. आपने कितना पैसा मार्केट में लगा रखा है, आपका आपकी कैपेसिटी कितनी, उससे फर्क नहीं पड़ता. You know, if the richest man in the world can go broke, you can go broke if you don't have a proper system. Pork belly state, Ray ने discuss करा है. जब ये दूसरों को देखते थे trade करते हुए, he got attracted with the asset class. कई बार ऐसा होता है कि आप किसी ऐसी asset class में venturing कर लेते हैं जो कि आपका forte नहीं है या जिसको आपने properly study नहीं करा है. तो अगर आपको किसी ने बोल दिया सेल्सी फॉर एग्जांपल यू आर ट्रेडिंग इनटू स्टॉक्स और किसी ने बोल दिया कि अरे कमोडिटीज बहुत अच्छी है, गोल्ड में इस अभी अच्छा पैसा आ रहा है और आपने गोल्ड में पैसा लगा दिया बिना स्टडी करे, बिना ये समझे कि वो असेट क्लास आपके आपके मेंटल मैप को सूट करती है कि नहीं करती है. ऐसे इन्होंने पॉर्क बेलीज में ट्रेड डाला था एंड ही मेड अ बिग ट्रेड इन पॉर्क बेलीज. काफी सारी क्वांटिटी में उन्होंने पॉर्क बेलीज ले लिया एंड पॉर्क बेली इट यूज टू ओपन ऑन अ डाउन सर्किट एवरी डे फॉर डेज टूगेदर. मतलब जब उनकी करीब 70-80% कैपिटल वाइप आउट हो गई उस ट्रेड में, तब उनको पहली बार मौका मिला उस ट्रेड से एग्जिट करने का. He says that you have to understand that you have to be aggressive and defensive in trading at the same time. एक ही साथ आपको एग्रेसिव और डिफेंसिव दोनों होना पड़ता है. You have to understand when to be aggressive and when to be defensive. एक और इन्होंने इंस्टेंस शेयर करा है एलन बॉन्ड का. एलन बॉन्ड वॉज द रिचेस्ट मैन इन ऑस्ट्रेलिया एंड फिफ्थ रिचेस्ट मैन इन द वर्ल्ड एंड ही वेंट ब्रोक because he did not had held his position. Alan Bond ne US dollars mein loan liya tha kyunki US dollar mein us time pe bahut interest rate kam tha US mein, to US dollar mein unhone loans liye aur usko apne Australia mein he used those loans to buy assets in Australia. Aur Ray Dalio ke ek client bhi the. Ray ne inko suggest kara ki aap Australian dollar aur US dollar ko hedge kar lijiye because aapko repayment wapis USD mein karna padega, but he didn't listen because us time pe Australian dollar ki keemat badh rahi thi, US ki gir rahi thi, तो कंपैरेटिव जो रेट्स थे वो बेटर थे, तो ही डिड नॉट लिसन. बट व्हेन यूएस डॉलर स्टार्टेड गोइंग अप अगेंस्ट ऑस्ट्रेलियन डॉलर, एलन बॉन्ड ही वेंट ब्रोक एंड ही हैड टू डिक्लेयर बैंकरप्सी बिकॉज़ ही वाज नॉट हेज्ड, ही हैज नॉट हेज्ड दिस पोजीशन. तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है आपको समझनी होगी. यहां पे इन्होंने फिर ये बताया कि आपको कितनी रिस्क लेनी है. रिस्क मैनेजमेंट व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट केयरफुली. Now what Ray says, market में क्या करते हैं, how he trades in the market, उनका कहना है कि for him he is wrestling into the markets. मतलब कि sometimes market will win and sometimes he will get a chance to win. So it is like a wrestling match. Profits and losses will keep on happening. He says that you have to think independently and creatively about how to make your bets. तो आपकी जो बेट्स हैं वो कैसे होनी चाहिए. कई बार ये डिस्कस हुआ हमारे फोरम में भी कि 1% आप अपनी कैपिटल का बेट करें या 0.5% करें, तो वो आपकी बेट्स जो है वो कैसी होनी चाहिए कि इट नेवर मेक्स यू गो ब्रोक और यू नो आपको कभी बैंकरप्सी की सिचुएशन फेस नहीं करनी पड़े. उस तरीके से आपकी बेट्स जो है वो प्लेस होनी चाहिए मार्केट में. फिर इट इज इनएविटेबल दैट ही सेज दैट इट इज इनएविटेबल यू मेक मिस्टेक्स. अगर आपको लॉसेस हो रहे हैं तो यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट देयर इज सम मिस्टेक दैट यू हैव मेड. अब इसके बाद व्हाट ही सजेस्ट इज कि अगर आपकी कोई मिस्टेक है तो उसको सर्फेस, मतलब ब्रिंग इट टू सर्फेस रादर देन ब्रशिंग इट डाउन अंडर द कारपेट. उसको छुपाने की जगह आप उसको ढूंढिए, उसको सर्फेस पे लेके आइए, मतलब उसको खोजिए एंड देन डायग्नोज इट. उस मिस्टेक का डायग्नोसिस करना जरूरी है कि एक्चुअली आपकी गलती क्या है. यू नो देयर आर टाइम्स, इसमें उन्होंने बोला देयर इज अ प्रोबेबल मिस्टेक एंड देयर इज अ रूट कॉज. तो उनका कहना है कि जो वर्क से डिफाइन होते हैं दैट, जैसे कि अगर आप स्टॉप लॉस का ऑर्डर पुट करना भूल गए तो ये जो है ये एक प्रॉक्सिमिटी कॉज है, ये रूट कॉज नहीं है. पर रूट कॉज ये हो सकता है कि अगर आप डिसिप्लिन ही नहीं है, इफ यू आर नॉट डिसिप्लिन तो दैट इज प्रोबेबली अ रूट कॉज. उनका कहना है कि जो एडजेक्टिव से डिफाइन होता है वो रूट कॉज हो सकता है और जो वर्क से डिफाइन होता है वो प्रॉक्सिमिटी कॉज होता है. तो आपको रूट कॉज ढूंढना आपकी मिस्टेक्स का एंड देन यू कैन इम्प्रूव ऑन योर मिस्टेक्स. Once you know that what is the mistake, what is the root cause of your mistakes, then you can improve on them.
or probably you can change your trading system altogether. For designing a new and better way to do things, जब आपको एक बार आपका root cause मिल गया, तो you can have better ways to do the same things and systematically implement those changes. जो भी आपने changes ढूंढने हैं, अपने mistakes को cover करने के लिए, उसको systematically आप implement करें. A lot of time what happens is कि हमको मालूम होता है कि सही तरीका क्या है trade करने का या invest करने का, पर हम लोग हर बोलते हैं कि यार वो कि स्क्रीन के सामने बैठे तो हो गया ट्रेड, है ना, ध्यान नहीं रहा. तो दैट इज नॉट समथिंग दैट यू आर एक्सपेक्टेड टू डू इन टू मार्केट प्लेस, मेकिंग न्यू मिस्टेक्स एंड सो ऑन. दैट इज हाउ ही टुक मार्केट्स ऑल टुगेदर. अब मैंने ये बहुत डिटेल कवर नहीं करा है क्योंकि इट इज समथिंग दैट इज अ वेरी हॉट टॉपिक, होली ग्रेल इन टू द मार्केट्स. रे के हिसाब से what was his holy grail, in 1986 उन्होंने एक सिस्टम बनाया and 1983 में जैसे मैंने बताया कि he went broke, he had to borrow money from his dad. In 1986 he resurrected his company, he made a system after analyzing his mistakes, and in 1995, in less than 10 years, his company was managing $4 billion in assets. So 10 साल के अंदर अंदर उन्होंने जीरो से वापस स्टार्ट करके और $4 billion की कंपनी बनाई थी. तो उनका होली ग्रेल जो उन्होंने 1986 में निकाला था, इट वाज मेकिंग अ हैंडफुल अनकोरिलेटेड बेट्स. तो अलग अलग एसेट क्लासेस में उनका मानना है कि एसेट क्लास ही ऑल टुगेदर अलग अलग होनी चाहिए. आप स्टॉक्स में, कमोडिटीज में, बॉन्ड्स में, फॉरेक्स में, अलग अलग, और वो अनकोरिलेटेड हो, इसका भी ध्यान रखें. यानी कि ऐसा नहीं कि अगर आपने कमोडिटीज में कोई स्पेसिफिक स्टॉक, से फॉर एग्जाम्पल क्रूड आपने ले रखा है, तो स्टॉक मार्केट में भी आप वही उसी तरीके की स्टॉक्स में डील कर रहे हैं, BPCL, HPCL में. तो उनका कहना है कि अनकोरिलेटेड बेट्स होनी चाहिए और अनकोरिलेटेड अलग अलग एसेट क्लासेस में होनी चाहिए और देयर शुड बी हैंडफुल. जो उन्होंने अपनी बुक में लिखा है वो 15-20, यू डोंट हैव टू टेक मोर देन 15-20 बेट्स एट एनी गिवन पॉइंट इन टाइम, एंड यू हैव टू लिवरेज देम वेल. ये बैलेंस होनी चाहिए, उसके रिस्क आपको मालूम होनी चाहिए, एंड दे शुड बी लिवरेज्ड वेल. इसके बाद उन्होंने बोला है कि यू शुड हैव अ वेरिएबल सिस्टम दैट अलाउज यू टू साइज योर बेट्स इन रिलेशन टू हाउ कॉन्फिडेंट यू आर. यानी कि आप जो बेट्स लगाते हैं ना, ये भी हम लोगों ने डिस्कस करा है, दिस इज बेसिकली दिस इज पोजीशन साइजिंग. तो आप जो बेट्स लगाते हैं, दिस इज व्हाट ही लर्न 1986 में. व्हाट चेंज इज हिज एंटायर सिस्टम वाज ही लर्न हाउ टू हैव अ वेरिएबल सिस्टम दैट अलाउड हिम टू हैव डिफरेंशियल बेट्स. तो उन्होंने ये देखा कि अगर मैं एक साथ एक जगह अपनी पोजीशन ले रहा हूँ किसी भी ब्रेकआउट को या जो भी आपका सिस्टम है उसको देखते हुए, और उसकी जगह अगर मैं उस जगह पे कुछ कम पोजीशन बना रहा हूँ और उनको साइज कर रहा हूँ, अपनी पोजीशंस को बढ़ा रहा हूँ अगर मार्केट मेरे फेवर में है, तो वो डाउनसाइड को और ज्यादा कम कर देता है. यू विल हैव अ मिनिमम डाउनसाइड व्हाइल हैविंग अ ह्यूज अपसाइड. तो डिफरेंशियल बेटिंग सिस्टम इंपॉर्टेंट है और अनकोरिलेटेड बेट्स इंपॉर्टेंट है. द स्ट्रेटजीज टू इन्वेस्ट इन अनकोरिलेटेड एसेट क्लासेस एंड यूटिलाइजिंग पोजीशन साइजिंग टू मैनेज योर रिस्क. नाउ फॉर डिटेल्स यू विल हैव टू रीड द बुक, क्योंकि कुछ ना कुछ तो ऐसा रहना चाहिए जो आपको बुक में बुक पढ़ने के लिए प्रेरित करे. आफ्टर ऑल दिस इज अ बुक रिव्यू, राइट. नाउ ही हैज सजेस्टेड सम लाइफ प्रिंसिपल्स, क्योंकि बुक का नाम ही प्रिंसिपल्स है, प्रिंसिपल्स लाइफ एंड वर्क बाय रे डैलियो. तो उन्होंने कुछ प्रिंसिपल्स बताए कि कैसे आप अपने आप को मैनेज कर सकते हैं, अपने ट्रेड्स को मैनेज कर सकते हैं, इस चीज कर सकते हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल जो उन्होंने सजेस्ट करा है कि हैविंग क्लियर गोल्स. इनका ये मानना है कि जब भी आप अलग अलग स्टेप्स को के थ्रू जाते हैं, जैसे आप गोल्स अगर सेट कर रहे हैं, तो गोल्स को सेट करते हुए तो आप ये मत सोचिए कि इनको अचीव कैसे करेंगे, राइट. या स्ट्रेटजी क्या होगी, एंड योर गोल्स शुड बी ऑडेशियस. मतलब आपके पास आपके गोल्स जो है वो कितने भी बड़े, कितने भी वाइड हो सकते हैं, वेराइड हो सकते हैं. गोल्स आपके कितने भी ऑडेशियस हो, इससे कोई दिक्कत नहीं है, बट यू शुड हैव क्लियर गोल्स. डिफाइंड होने चाहिए, क्वांटिफाइबल होने चाहिए. आपको एक अच्छा ट्रेडर बनना है, ये ठीक है, बट इसकी डेफिनेशन नहीं है. अच्छा ट्रेडर, यू नो, इट कैन हैव डिफरेंट डेफिनेशंस ऑफ व्हाट अ गुड ट्रेडर इज. तो वो एक डिफाइंड हो, क्लियर गोल्स हो, तो ज्यादा बेटर रहेगा आपके लिए उसको वो करने. इसके बाद उन्होंने डोंट टॉलरेट प्रॉब्लम्स. तो जैसा कि अभी मैंने इसके पहले डिस्कस करा था कि उनका कहना है कि जब भी आपको कोई लॉसेज होते हैं या जब भी आप कोई मिस्टेक्स करते हैं, तो इट इज बेटर टू आइडेंटिफाई देम रादर देन टॉलरेटिंग देम. डायग्नोस प्रॉब्लम टू गो टू देयर रूट कॉज. तो आपको ये समझना है, जैसे मैंने भी बताया कि प्रॉक्सिमिटी कॉज अलग होता है और रूट कॉज अलग होता है. इफ यू आर एबल टू फाइंड दी रूट कॉज, कई बार होता है सर, आप पता है, हम लोग ट्रेड कोई खराब चले गया तो हम लोग सोचते हैं कि अरे ऐसा डेटा आ गया इसलिए ट्रेड खराब हो गया, या न्यूज ऐसी थी, या फिर मैंने तो ये भी सुना है कि वो क्या ऑपरेटर ने ऐसा कर दिया. तो अगर ऑपरेटर ने कर ही दिया तो आप तो कुछ कर ही नहीं सकते, मतलब, क्योंकि ऑपरेटर तो जिंदगी भर आपके ट्रेड की बारह बजाते ही रहेगा. सो इट इज बेटर
not to blame the operator rather than finding the mistake in your own system. डिजाइन ए प्लान जब आपने अगर कोई अगर आपने रूट कॉज समझ लिया है तो उसके अकॉर्डिंगली आप एक प्लान बनाए कि आपको कैसे यू हैव टू मूव अराउंड दैट एंड पुश टू कंप्लीशन व्हिच इज मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हम लोग अभी भी डिस्कस करा इसके पहले उनका कहना है कि अगर आपने कोई प्लान बना लिया है जैसे मैं बता रहा था कि आप लोग कई बार कि स्क्रीन के सामने बैठे तो बटन दब ही जाता है तो वो बात क्या है कि आपको ना ट्रेड डालने के पैसे नहीं मिलते सर आपको प्रॉफिट के ही पैसे से मिलते हैं अगर आपने दिन में 100 ट्रेड डाल दिए तो कोई आपको आगे पैसे दे जाएगा अरे काम करा मजा आ गया ऐसा नहीं होगा कभी भी राइट उनका कहना है रिमेंबर दैट वीकनेस डोंट मैटर इफ यू फाइंड सॉल्यूशंस ठीक है अगर तो ये जरूरी नहीं है कि आपको किसी और का सिस्टम नहीं समझ में आया इफ यू फाइंड सॉल्यूशंस द वीकनेस कुड नॉट मैटर एंड अंडरस्टैंड योर ओन मेंटल मैथ्स एंड ह्यूमिलिटी ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कई बार क्या होता है कि हम लोग दूसरों के सिस्टम से इन्फ्लुएंस हो जाते हैं ठीक है तो आपको सबसे पहले अपना मेंटल मैथ समझना होगा कि आपकी क्या क्वालिटीज हैं क्या आप एक क्विक डिसीजन मेकर हैं क्या आप पेशेंट ट्रेडर हैं मतलब आपके अंदर पेशेंस है या आप बहुत ज्यादा एग्रेसिव हैं क्या आप इंट्राडे कर सकते हैं या आप पोजिशनल ट्रेडर हो सकते हैं क्योंकि यू नो किसी का भी सिस्टम देख के और उसको इन्फ्लुएंस होना इट इज वेरी इजी बट अडॉप्टिंग दैट सिस्टम इज वेरी टफ बिकॉज यू हैव टू गो थ्रू योर ओन जर्नी टू अडॉप्ट दैट सिस्टम ऑल्सो आप किसी का सिस्टम ऐसा का ऐसा अडॉप्ट नहीं कर सकते तो ये अंडरस्टैंड योर ओन मेंटल मैप एंड ह्यूमिलिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट और इन्होंने बताया इफेक्टिव डिसीजन मेकिंग प्रिंसिपल्स उन्होंने बताए तो उनका कहना है कि द बिगेस्ट थ्रेट टू इफेक्टिव डिसीजन मेकिंग इज इमोशंस तो ये तो बड़ा मतलब काफी अपने आप में सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है अगर आप इमोशनल होकर कोई डिसीजन ले रहे हैं तो ऑब्वियसली द डिसीजन वुड टर्न आउट मोर ऑफन देन नॉट इट विल टर्न आउट टू बी अ ब्लंडर सिंथेसाइज द सिचुएशन एट हैंड तो जो मैं भी आपको बता रहा था उनका कहना है कि भाई अगर आप दूसरों को देखते रहेंगे कि यार ये तो इसको इतना बढ़िया प्रॉफिट हो रहा है फलाना इतना पैसा कमा रहा है फोरम में मैसेजेस आते हैं एंड आई हैव नॉट रेड अ लॉट ऑफ मैसेजेस इन पास्ट फ्यू डेज मैं ये नहीं बोलता कि प्रॉफिट के ज्यादा आते हैं कि लॉस के बट मेरा ऐसा मानना है कि प्रॉफिट के मैसेजेस ही ज्यादा आते हैं तो हर कोई आदमी फोरम पर पैसे कमाते हुए दिख रहा है बट यू हैव टू सिंथेसाइज योर सिचुएशन एट हैंड यू नो विदाउट लुकिंग एट अदर्स दैट व्हाट अदर्स आर डूइंग एक बहुत अच्छी चीज इन्होंने बोली है 80-20 रूल इन्होंने बताया जिसमें उन्होंने बोला है कि 80% ऑफ योर टारगेट वुड बी कंप्लीटेड बाय 20% एफर्ट आप 20% एफर्ट डाल के अपना 80% टारगेट कंप्लीट कर सकते हो बट टू अचीव द रिमेनिंग 20% यू हैव टू पुट 80% ऑफ एफर्ट तो कई बार क्या होता है मालूम आपको कि ये तो मैंने काफी फ्रीक्वेंटली देखा है कि आप ना हमारी फॉर्म में लोग ना एग्जैक्ट टॉप और एग्जैक्ट बॉटम जज करने के लिए मतलब देयर इज अ कंपटीशन कि बिल्कुल एक एक रुपये से और बल्कि पैसे में भी शायद किसने कितना बढ़िया टॉप जज करा है बट इट इज मतलब ये बड़ा डाउटफुल है कि वो जिसने एग्जैक्ट टॉप या बॉटम जज करा है उसने एग्जैक्ट टॉप पे बेच के और एग्जैक्ट बॉटम पे खरीदा है कि नहीं खरीदा तो ये जो 20% आखिरी का अचीव करने की हम कोशिश करते हैं ना इसमें हम लोग काफी कुछ लूज कर देते हैं और एफर्ट बहुत ज्यादा डल जाता है एक और बहुत अच्छी चीज जैसे लिवरमोर ने कही एसी में उनका कहना है कि इन ऑर्डर टू अचीव द लास्ट 8 इनफ मनी हैज बीन लॉस्ट इन मार्केट टू क्रिएट अ कॉन्क्रीट रोड अराउंड द ग्लोब इतना पैसा आखिरी एड टॉप और बॉटम जज करने के चक्कर में लोगों ने नुकसान करा है बाजार में कि आप पूरी दुनिया के अराउंड इक्वेटर के पैरेलल एक सीमेंट की कंक्रीट की रोड बना सकते हो उस पैसे से लॉजिक रीजन एंड कॉमन सेंस आर योर बेस्ट टूल्स ये तो हमारी फोरम में कई बार डिस्कस हो चुका है सो इट इज नो पॉइंट डिस्कसिंग इट मेकिंग योर डिसीजन एज एक्सपेक्टेड टाइम वैल्यू कैलकुलेशन इसमें इनका कहना है कि देखिए सर जी कई बार क्या होता है कि हम जब सिस्टम देखते हैं आप देखते हैं कि जिसकी प्रोबेबिलिटी ज्यादा है कोई सिस्टम है जिसमें 80% प्रोबेबिलिटी है विनिंग ट्रेड्स की या 70% प्रोबेबिलिटी विनिंग ट्रेड्स की तो वो सिस्टम बेटर होगा पर ऐसा नहीं है क्योंकि अगर 70-80% प्रोबेबिलिटी और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो जो है उसमें 1:1 है कि 100 रुपये अगर आप प्रॉफिट होगा तो 100 रुपये का नुकसान होगा तो 100 रुपये का से फॉर एग्जाम्पल 80-20 का स्ट्राइक रेट है और 1:1 का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो तो अगर आपके 8 सक्सेसफुल ट्रेड्स हुए और आप हर ट्रेड में 1-1 रुपये कमा रहे हो तो आप 8 रुपये कमा रहे हो और 2 ट्रेड्स में नुकसान 2 रुपये का नुकसान 6 रुपये आपको नेट नेट बच रहे हैं ये मान लेते हैं पर वही अगर आपका 30-70 का रेशियो है मतलब रिस्क आपका जो सक्सेस रेट है वो 30% है लेकिन रिस्क रिकॉर्ड आपका 5:1 है तो आपको 3 ट्रेड्स में 15 रुपये मिल रहे हैं और 7 ट्रेड में आपके जा रहे हैं सिर्फ 7 रुपये तो आपको तो भी 8 रुपये बचे सो अल्टीमेटली यू आर मेकिंग मोर तो क्या होता है कि ये आपको समझना जरूरी है कि जो आप जो कैलकुलेशन कर रहे हो वो एक्सपेक्टेड वैल्यू कैलकुलेशन होने चाहिए रादर देन प्लेन सिंपल वैल्यूला आपने सक्सेस रेट देखने के अब उनका एक कहना है कि प्रायोरिटाइज
बाय वेइंग अगेंस्ट कॉस्ट ऑफ नॉट डिसाइडिंग, उनका कहना है कि जो आपके जितने भी, जब ये हम लोग ध्यान कि यहाँ पर हम लोग गोल सेट करने की बात कर रहे हैं, कि जब आप अपने गोल सेट करते हैं तो जो आपके मस्ट डूज यानी कि जो आपकी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो पहले आनी चाहिए रादर देन लाइक टू डूज. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. आप इसको लाइफ, क्योंकि ये लाइफ प्रिंसिपल्स का पार्ट है, तो आप इसको उस तरीके से समझिए कि जब आप कोई भी डिसीजन लेते हैं अपनी लाइफ का, तो ऑल योर मस्ट डूज शुड कम बिफोर योर लाइक टू डूज. उन्होंने बोला है कि इवन इफ यू मिस आउट ऑन योर लाइक टू डूज, इट इज बेटर देन मिसिंग आउट ऑन योर मस्ट टू डूज. तो आप अपनी जरूरी चीजें ना कर पाए उसकी जगह ज्यादा बेटर है कि वो चीजें जो आप करना चाहते हैं वो आप ना कर पाए. यूज प्रिंसिपल्स, जैसे कि मैंने आपको बताया, उन्होंने बोला है कि आप जब भी कोई डिसीजन मेकिंग करते हैं आप उसको लिख लीजिए. जब आप उसको लिखना चालू करेंगे तो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम यू विल हैव प्रिंसिपल्स टू डिसाइड ऑन अ सिचुएशन. तो उनका कहना है कि जब आप डिसीजन मेकिंग करते हैं तो उसके लिए आप प्रिंसिपल्स को यूज करिए एंड कन्वर्ट योर प्रिंसिपल्स इनटू एल्गोरिथम एंड लेट द कंप्यूटर मेक डिसीजंस. ये उन्होंने कई बार अपनी पूरी बुक में बोला है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है उनके हिसाब से. और दिस इज वन थिंग बिकॉज ऑफ विच ही कुड मेक वन ऑफ द बिगेस्ट हेज फंड्स इन द वर्ल्ड, क्योंकि उनके सारे डिसीजन, मतलब कंपनी के डिसीजन सर, उनके यहाँ ऐसा होता है कि हायरिंग के डिसीजन और ये सारे डिसीजन भी कंप्यूटराइज है, तो वहाँ पे इमोशन, ह्यूमन इमोशन या वो प्ले में नहीं आता. उनका कहना है ऑफिस पॉलिटिक्स इससे नहीं होती, ये सब चीजें. तो इसलिए दैट इज व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट टू मेक टू यूज दीज टूल्स फॉर डिसीजन मेकिंग. दूसरा, इन्होंने सबसे ज्यादा फोकस करा है आइडिया मेरिटोक्रेसी पे, क्योंकि ये वर्क प्रिंसिपल्स का पार्ट है. तो इसको समझाने के लिए आई विल गिव यू एग्जांपल ऑफ इन्वेस्टमेंट. तो उनका कहना है कि रेडिकल ट्रूथ प्लस रेडिकल ट्रांसपेरेंसी एंड बिलीवेबिलिटी वेटेड डिसीजन मेकिंग, ये अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन में है तो ऑर्गेनाइजेशन वुड वर्क वुड थ्राइव, ये काफी बढ़ेगी. अब रेडिकल ट्रूथ का मतलब क्या है, दैट जैसे मैंने आपको बताया एवरीबॉडी इज अलाउड टू पुट अप हिज पॉइंट ऑफ व्यू. तो हालांकि मुझे लगता है कि हम लोग सभी लोग जितने भी मेंबर्स हैं इन्वेस्टमेंट के, हम लोग सबसे सजेशंस लेते हैं, एवरीबॉडी इज अलाउड टू पुट अ सजेशन, बट कम से कम कोर कमेटी की मीटिंग में आई कैन वाउच कि एवरीबॉडी पुट्स अप हिज पॉइंट. यू नो, हर आदमी, हम लोग जब डिस्कस करते हैं कि इन्वेस्टमेंट में अब अगला क्या होगा या आगे क्या होगा या कैसे हमको आगे चलना है, कैरी करना है ऑपरेशंस कंपनी के, तो हर आदमी अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखता है. ट्रेडिंग में भी जब आप अपनी गलतियों को एनालाइज करना चाहते हो तो कई बार होता है कि आपकी एक ब्लाइंडनेस होती है, वो जो लॉस है उसका एक इमोशनल फॉलोआउट होता है, तो आप अपनी गलतियों को सही से नहीं समझ सकते. तो अगर आप रेडिकल ट्रूथ की अप्रोच को अपनाएंगे तो आपके और आपके ऐसे कुछ फ्रेंड्स हैं या आपके फैमिली मेंबर्स हैं जो कि ट्रेड करते हैं, ट्रेडिंग को समझते हैं, तो इफ यू अलाउ देम टू यू नो टू टेल यू व्हाट मिस्टेक्स यू हैव मेड, प्रोबेबली दे विल हेल्प मोर इन फाइंडिंग आउट द मिस्टेक्स. रेडिकल ट्रांसपेरेंसी का जैसे मैंने आपको बताया, उनका कहना है कि अगर डिसीजन मेकिंग प्रोसेस जो है वो प्रिंसिपल से गवर्न होगा और उसमें अगर रिटन प्रिंसिपल्स होंगे कि कब किस सिचुएशन में क्या डिसीजन लिया जाएगा, तो ट्रांसपेरेंसी रहेगी. और अगर ट्रांसपेरेंसी रहेगी तो इट विल क्रिएट मोर ट्रस्ट इन द ऑर्गेनाइजेशन. बिलीवेबिलिटी वेट डिसीजन मेकिंग, ये उन्होंने बोला है कि ये मार्केट्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है. कि उनका कहना है कि द बिगेस्ट थिंग दैट ही लर्न्ड आउट ऑफ हिज 83 क्राइसिस वाज दिस. उन्होंने बोला कि आई लर्न दैट इट इज द जर्नी फ्रॉम आई नो आई एम राइट टू हाउ डू आई नो आई एम राइट. सो व्हेनेवर यू टेक अ ट्रेड, व्हाइल टेकिंग अ ट्रेड, इफ यू थिंक दैट हाउ डू यू नो यू आर राइट, probably you will make better bets. आप ज़्यादा अच्छी तरीके से bet कर पाएंगे कितना पैसा उस trade में लगाना है, अगर उसका stop loss जाता है तो आपका कितना पैसा जाएगा. तो जो ये thought है कि how do you know you are right, या अगर उसका stop loss चले गया तो कितना जाएगा, because कितना आएगा ये तो अपने को मालूम होता है, पर जाना कितने वाला है ये पहले सोचना ज़रूरी है. तो idea meritocracy is one thing that he has stressed in his entire book, पूरी book इसी के बारे में बात करती है. फिर इन्होंने बोला है कि टू गेट द कल्चर राइट, ये भी वर्क प्रिंसिपल्स में से है, ट्रस्ट इन रेडिकल ट्रूथ एंड रेडिकल ट्रांसपेरेंसी. काफी सारी चीजों का रिपीटेशन इसलिए क्योंकि पूरी बुक में सिर्फ उन्होंने यही एक चीजें काफी बार स्ट्रेस करी है. एंड उनका उनका ये मानना है कि उनकी कंपनी जो दो बेडरूम से चालू होकर अगर आज 16,000 करोड़ US डॉलर का फंड मैनेज कर रही है, तो उसके रीजन ये प्रिंसिपल है जो उन्होंने थ्रू आउट हिज लाइफ फॉलो करे. कल्टिवेटिंग मीनिंगफुल वर्क एंड मीनिंगफुल रिलेशनशिप्स की, जैसे हमारी इन्वेस्टमेंट में आप देखिए कि क्या है कि सबका जो कॉमन गोल है वो एक ही है, एंड द गोल इज टू लर्न एंड शेयर, KEI जिसको हम बोलते हैं ना, वो हमारा कॉमन गोल है, इसलिए इन्वेस्टमेंट भी थ्राइव कर रहा है.
because we have meaningful relationships. Create a culture where it is okay to make mistakes, but unacceptable not to learn from them. ये important है, जो उन्होंने बोला है बार-बार कि आप अपनी mistakes से learn करिए. Cultivate decision making and recognize how to go beyond disagreements. कई बार क्या होगा कि जब आप ये जो open culture के पर बात करें, open mindedness की बात कर रहे हैं, radical truth और transparency की बात कर रहे हैं, तो इसमें कई बार क्या होगा कि जब आप discuss कर रहे हैं किसी से, तो आपको ऐसा लगेगा कि at after a certain point of time, neither you are able to convince the others जो आपको बता रहे हैं कि आपकी क्या गलतियाँ हो सकती हैं, जो आपने गलतियाँ देखी हैं, तो ना तो आप उनको कन्विंस कर पा रहे हो ना आप कन्विंस हो पा रहे हैं. सो यू हैव टू लर्न टू गो बियॉन्ड डिसएग्रीमेंट्स. एक पॉइंट पर आपको समझना पड़ेगा कि भैया डिसीजन कैसे लिया जाए, एंड वंस द डिसीजन इज मेड यू हैव टू बैक इट अप. मैंने इसमें कुछ बुक में से एक्सेप्ट लिए हैं, बुक के कोट्स ऐसे कैसे लिए हैं. Whatever success I've had in life has had more to do with my knowing how to deal with my not knowing than anything I know. जो चीज कई बार बोलते हैं ये वही है, all I know is I don't know anything. कि जो भी उन्होंने success प्राप्त करी वो इस चीज से कि जब कि उनको क्या नहीं पता था उससे कैसे deal करना है. Probably what he means is by how to deal with losses or losing friends. I believe the success key to success lies in knowing both how to strive for a lot and fail well. By failing well, he means that being able to experience painful losses without being knocked out of the game. जो मैंने बताया कि आप भैया bankruptcy की situation में आए, उतना ही नुकसान better. Believability weight decision making, जिसमें उन्होंने बोला it is a journey from I know I am right to how do I know I am right. उन्होंने ये बोला है कि you must be clear about your principles. You must write them down. तो आप लोग अपने ये जो ट्रेडिंग जर्नल की बात है ना सर, ये अल्टीमेटली बात ट्रेडिंग जर्नल की होगी, जो प्रिंसिपल्स की हम बात कर रहे हैं, राइटिंग डाउन द प्रिंसिपल्स. अगर आप अपने ट्रेडिंग जर्नल बनाते हैं तो इट विल गिव यू योर प्रिंसिपल्स ऑफ ट्रेडिंग एंड देन यू मस्ट फॉलो, देन यू मस्ट वॉक द टॉक. एंड इफ इनकंसिस्टेंसीज ऑकर, यू मस्ट टेल, मतलब यू मस्ट एक्सप्लेन हाउ दे हैव ऑकर्ड. Races, इनका कहना है कि maturity is the ability to reject good alternatives in order to pursue even better ones. तो जब हम forum पे बात करते हैं तो कई सारे बहुत अच्छे-अच्छे आपको theories या मतलब systems मिलेंगे trade करने के, but you must learn to reject good alternatives even if an alternative seems good, to reject it so as to pursue a better one, जो आपके लिए better है. All great investors and investment approaches have had bad patches. जितने बड़े investors हैं सबके साथ कुछ ना कुछ मतलब कभी कभी बुरे वक्त आए हैं. Losing faith in them at such times is a common mistake as getting too enamored of them when they do well. तो ये example हमारे साथ हमारे रोहित भाई बैठे हैं. रोहित भाई का एक system था. रोहित भाई ने system चलाया 10-11 महीने और उसमें खूब पैसे मिले. तो एक्साइटमेंट ज्यादा बढ़ गया, मतलब ही गॉट टू इनामेड विद इट. और फिर जब उस सिस्टम को उसके बाद चलाया गया तो वो सिस्टम में थोड़े टाइम तक बैड पैचेस थे, मतलब लॉसेस हुए. बट जब लॉसेस हुए तो रोहित भाई ने सिस्टम ही बंद कर दिया. रोहित भाई ये कोट आपके लिए डाला है ठीक है. तो उनका कहना है कि बिकॉज पीपल आर मोर इमोशनल देन लॉजिकल, दे टेंड टू ओवर रिएक्ट टू शॉर्ट टर्म रिजल्ट्स. They give up and sell low when times are bad and buy too high when times are good. ये आपको सीखना पड़ेगा. कोई सा सिस्टम, जैसे अगर आप ज्ञान अप्रोच फॉलो कर रहे हो, आप हार्मोनिक फॉलो कर रहे हो, तो या आप क्रांतिकारी अप्रोच फॉलो कर रहे हो, तो क्या होता है कि जब आपको लगता है थोड़े दिन तक अगर आप अच्छा पैसा आ रहा है तो आप किसी ने मैसेज से डाल दिए 8 दिन किसी को अच्छा प्रॉफिट हो गया तो आप उसके अप्रोच ढूंढने निकल जाओगे. एंड अगर आपको लॉसेज हो गए तो फिर यू जस्ट रिजेक्टेड, लाइक मतलब आप उसको छोड़ ही देते हो ऑल टुगेदर. इट इज बेटर टू फाइंड आउट सॉल्यूशन of where you went wrong. Ek Bernard Brunch, us time ke 1980s ke, he was one of the very famous investors at that time. To unka ek quote inhone likha hai, if you are ready to give up everything else and study the whole history and background of the market and all the principal companies whose stocks are on board as carefully as a medical student studies anatomy. मतलब आप सारी कंपनियां जो मार्केट में ट्रेड करती है, अगर एनएससी में 5000 कंपनियां ट्रेड करती है, उनको आप स्टडी कर रहे हो. एंड यू हैव एडिशन, यू हैव कूल मैन ऑफ अ गैम्बलर, सिक्स्थ सेंस ऑफ अ क्लेवर वर्ल्ड एंड करेज ऑफ अ लायन, यू हैव अ गोस्ट चांस ऑफ मेकिंग प्रॉफिट्स.
इसके बाद ये टेकअवेज है, मेकिंग ट्रेडिंग जर्नल इज वेरी इंपॉर्टेंट, राइटिंग डाउन द प्रिंसिपल्स इज वेरी इंपॉर्टेंट, कोडिंग प्रिंसिपल्स एंड लेटिंग कंप्यूटर डिसीजन इज इंपॉर्टेंट, वन शुड हैव क्लियर एग्जिट स्ट्रेटजीज, वन शुड रिफ्रेन फ्रॉम एवरीथिंग अ लूजिंग ट्रेड, यू शुड नो व्हेन नॉट टू ट्रेड, यू शुड एनकरेज थॉटफुल डिसएग्रीमेंट एंड मॉडिफाई योर प्रिंसिपल्स अकॉर्डिंगली, दैट 80% ऑफ योर टारगेट्स विल बी अचीव बाय 20% ऑफ एफर्ट, इट इज इनेविटेबल दैट यू विल फेल, बट व्हेन यू डू यू शुड लर्न हाउ टू फेल वेल, इट इज इंपॉर्टेंट, एंड ट्रस्ट इन रेडिकल रूट एंड रेडिकल ट्रांसपेरेंसी दैट. थैंक यू वेरी मच मनीष भाई, आपकी ये जो अभी पूरी देखी मैंने, उसके बाद ऐसा कुछ मुझे महसूस हुआ, मैं बोलना चाहता हूँ कि द मोस्ट इम्पॉर्टेंट ग्रेडियंट जो सक्सेस के लिए चाहिए होगा, चाहिए होता है, वो मुझे लगता है शायद यहाँ पे बैठे हुए किसी भी इंसान के लिए बहुत मुश्किल है, वो क्या है. मुझे जो लगा ऐसा लगता है कि वी नीड टू गो ग्रोथ 2 to 3 times इन आवर लाइफ, तो ये शायद बहुत मुश्किल है. Now I would like to call Mr.